السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربی زدنا علما اللہم فقہنا فی الدین اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ثم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. صحیح البخاری کتاب بدء الخلق کتاب خلق کی ابتدا یعنی تخلیق کی ابتدا کیسے ہوئی. ٹھیک ہے, سب کے ہاتھوں میں ہے نا, حدیثیں بھی ہیں سب کے پاس. ٹھیک ہے, تو ابھی تو میں تھوڑا سا اس کو اوپننگ کرتے ہیں, اس کے بعد حدیث شروع کرتے ہیں. پھر اسی اوپننگ ہے تو ارشاد باری تعالیٰ ہے سورۃ الزمر میں, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل, کہ اللہ ہی ہر چیز کا خالق ہے, ہر چیز پر نگراں ہیں, اللہ ہی ہر چیز پر نگراں ہے نا, اس نے خالق بھی ہے, وہ ان کی نگرانی بھی کرتا ہے. تو اب ہم دنیا میں, کیونکہ ہم تخلیق کا پڑھے نا کریشن, تو بیچ میں سے آپ لوگوں نے جنت سے پڑھا تھا, اب ہم شروع کی تھوڑی رہ گئی تو وہ انشاءاللہ شروع کی ہے. تو اب دنیا میں جب تخلیق کی بات آئی ہے, دا بک آف کریشن ہے کریشن کی, تو ہم جہاں بھی نظر ڈالتے ہیں, جہاں بھی ہم دیکھتے ہیں, تو ساری چیزیں اللہ کی ہی پیدا کی ہوئی ہیں نا. اللہ کے علاوہ جتنی چیزیں مخلوق ہیں اور جو چیزیں اللہ نے تخلیق کی, وہ اللہ کی پیدا ہوئی کی ہوئی, اللہ کی کریشن ہے. ٹھیک ہے, اچھا اللہ کیا ہے؟ خالق ہے, اس نے پیدا کیا ہے. ٹھیک ہے, اور اللہ کے علاوہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ مخلوق ہیں. تو خالق آپ نے پڑھا تھا ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن میں, تو خالق بتا دیں, خالق سے آپ کیا سمجھتی ہیں؟ نہیں, وہ تو رب میں آئے گا نا, وہ تو رب تھا, جی پہنچ گئے, جی آؤٹ آف نتھنگ, ادم سے جزاک اللہ ہے. آؤٹ آف نتھنگ جب ہم کچھ بھی نہیں تھا تو اللہ نے کریٹ کیا نا, آؤٹ آف نتھنگ. وہ ہوا یبدیو, یبدیو وہی ہے کہ وہ تخلیق کی ابتدا کرتا ہے نا, وہ یعید ہو اور دوبارہ بھی ہمیں زندہ کرے گا. تو ہم لوگوں نے کیا کیا, اللہ کی نشان, اللہ کی جو کریشن ہے اس کو دیکھ دیکھ کے چیزیں بنائی. مثال کے طور پہ جیسے بہت عام مثال ہے کہ ویل ہم نے بنایا تو گول اورنج دیکھ کے یا راؤنڈ چیز دیکھ کے اللہ کی چیزوں کو دیکھ دیکھ کے. لیکن اللہ تو وہ ہے جو عدم سے جب کچھ بھی نہیں تھا تو چیزوں کو آؤٹ آف نتھنگ جو ہے کریٹ کیا, اس کی تخلیق کی. ٹھیک ہے, تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو بھی چیزیں ہم دیکھیں, مثلا اللہ کی بنائی ہوئی ہے عرش کو دیکھیں, اس پہ آیت الکرسی میں ہم کرسی کا ذکر پڑھتے ہیں, اللہ کے تھرون کو دیکھیں, آسمان ہے, زمین ہے, سورج ہے, چاند ہے, نجوم ہے, کواکب ہے, نجوم اور کواکب مطلب کواکب یعنی سیارے, ستارے. ٹھیک ہے نا, رات, دن, ملائکہ, جنت, دوزخ, ہماری ارواح, جتنی روحیں ہیں جو آ چکی ہیں جو آنے والی ہیں, پانی ہے, جتنے اوشنز ہیں, جتنے کانٹیننٹس, سات, دیر آر سیون کانٹیننٹس, اور اوشنز کتنے ہیں؟ جی فائیو اوشن, جی ہاں, تو جغرافی بھی ہو گئی. تو پانی ہے, ہوائیں ہیں, دریا ہیں, سمندر ہے, نہریں ہیں, اسٹریمز ہیں, کینالز ہیں, ویلز ہیں, جو بھی ہے نا, پہاڑ ہے, حیوانات ہے, نباتات ہے, انسان ہے, جنات ہے, گرمی ہو گئی, سردی ہو گئی, اور کوئی بڑا ہے, چھوٹا ہے, مرد ہے, عورت ہے, کالا ہے, گورا, ہر چیز اللہ ہی نے پیدا کی ہے, وہی پیدا کرتا ہے نا, اور اس میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے. یعنی خالق کا مطلب یہ ہوا کہ وہ عدم سے وجود ملا, آؤٹ آف نتھنگ نا. آپ آرام سے بیٹھیے, ٹیک لگا کے تھوڑا سا بیٹھ جائیں, عظما کو کہہ رہی ہوں, عظما جی کو کہہ رہی ہوں. تو تبارک اللہ احسن الخالقین, یہ آیت پڑھی ہے نا سب نے, کہ بہت ہی بابرکت ہے وہ ذات جس نے بہترین کریشن کی ہے نا, بہترین چیزیں تخلیق کی ہے نا, وہ بہترین خالقین بنانے والا, اور اس نے جو کچھ بھی بنایا بہترین حالت پر بنایا ہے, بہترین شکل پر بنایا ہے, اور پھر اس کو بامقصد بھی بنایا ہے نا, بیکار نہیں بنا دیا, کوئی بھی چیز بیکار نہیں ہے. ما خلقنا السماوات والارض وما بینهما لاعبین, چلے اب لفظی ترجمے والے بتائیں, ما نہیں, خلقنا ہم نے, ہم نے پیدا کیا, خلقا پیدا کیا نہ ہم نے, ٹھیک ہے, خلقنا نہیں پیدا کیا, السماوات ہم نے, السماواتی آسمان پلورل ہے, سمانی سماواتی, والاردی اور زمین, و اور ما جو کچھ, ٹھیک ہے, پہلے ما کا مطلب تھا نہیں, اب ہے جو کچھ ہے, بینہما, بینا بیچ میں, بیچ میں درمیان, ہو ما ان دونوں کے, ہما کیوں آیا,
वो हुमा आपकी सहे आपके दोस्त हुमा नहीं इतने जी जजाक अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह भाई बड़े इंटेलेक्चुअल लोग बैठे अल्लाह आपका शुक्र है। लाइबीन खेल के तौर पे लहू लाभ समझते हैं ना खेल। हाँ तो माँ खलक न समावाती वल अदी व माँ बहनहुमा लाइबीन। अब बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया हमने आसमान और जमीन को खेलने के लिए नहीं बनाया। कोई भी चीज बेअबस बेकार नहीं है क्योंकि हम तखलीक की बात करें ना क्रिएशन की ठीक है ना। माँ खलक ना हुमा इल्ला बिलहक। जब भी माँ आएगा स्कैम लाइकली को डिलीट भी किया फिर भी ये बोले जाता है आए जाता है ये फोन करे पता नहीं क्या चीज़ है ये तो इल्ला माँ नहीं आएगा तो इल्ला आएगा सिवाय इसके नहीं हमने दोनों को बनाया सिवाय हक के कि हमने इनको हक के साथ बनाया जमीन आसमान को एक मकसद के तहत बनाया और फिर हर चीज़ को काम करने का तरीका भी सिखाया। सूरज अपने वक्त पे निकलता है चांद अपने वक्त पे निकलता है गुरु भी अपने वक्त पे होते हैं ठीक है ना। लेकिन क्या होता है लेकिन अफसोस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो ये समझते हैं कि ये सब कुछ जो है ना बाय चांस वजूद में आ गया नहीं मानते कि अल्लाह को नहीं मानते ना जी जी बिल्कुल कि वो समझते हैं खुद ब खुद हो गया। अब मुसलमानों में भी ऐसे बच्चे हैं क्योंकि साइंस ने अब तरक्की की बहुत ज़्यादा जो है तहकीक हो रही है बातें मतलब बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं दुनिया में तो हमने देखते हैं कि मुसलमानों में भी ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि वो क्या है एथियज़म की लॉजिक सब तरह एथियज़म आ गया ना एथियज़म एथियस्ट जो होते हैं तो उनका जो एथियज़म होता है कि उसकी लॉजिक एक चल पड़ी एक दौड़ रही है और उनकी लॉजिक ये है कि कोई खालिक नहीं कोई माबूद नहीं कोई रब नहीं ठीक है और ये सब कुछ कोई तबई कवानीन है तबई यानी नेचर है ना तबई तबीयत से तबई कवानीन है कोई नेचुरल कवानीन है उसके तहत सब कुछ वजूद में आता चला जा रहा है ये एथियस्ट बिलीव करते हैं देयर इज नो गॉड राइट। एथियस्ट को उर्दू में धैर्य कहते हैं ना टाइमर्स वो कहते हैं कि वक्त हर चीज़ का खालिक है वक्त के साथ चीज़ें पैदा होती चली गई वो ये कहते हैं ठीक है ना। तो हाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तो ऐसे लोग बहुत कम थे। बाद के ज़माने में लोगों ने अकल का इस्तेमाल शुरू किया बहुत सारे सब्जेक्ट्स आए टेक्नोलॉजी चीज़ें आईं तो मुख्तलिफ चीज़ों को चैलेंज किया लोगों ने तो ऐसे लोगों का दुनिया में जो है ना वजूद में ऐसे लोग जब सारी चैलेंजेस बढ़े और सारी टेक्नोलॉजी और चीज़ें बढ़ी सारे सब्जेक्ट्स बढ़े और थोड़ा सा इंटेलेक्चुअल लोगों को सारा अवेयरनेस आई तो फिर ऐसे लोग दुनिया में वजूद में आ गए पहले नहीं थे एथियस्ट फिर वो वजूद में आ गए ठीक है। और उन्होंने उलमा से बहसें भी शुरू कर दी जो स्कॉलर्स हैं ना उनसे बहस भी करें कि आप प्रूफ करें कि भाई कैसे तकलीफ हुई अल्लाह है खालिक है कि नहीं तो उन्होंने बहसें किए मुनाजरे किए। अब जिनमें से एक वाकया बहुत इंटरेस्टिंग है बहुत मशहूर है वो है इमाम अबू हनीफा के बारे में आता है। मैं भी ये होने वाली थी आप उनको एथिस्ट लोगों ने बुलाया कि आप आर्ग्यूमेंट दो और बताओ कि अल्लाह ताला है कि नहीं है तो उनका वेट करे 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 उन लोगों ने काफी देर वेट करे वो नहीं आए उन सोचे कि अब ये डर गए हम एथिस्ट लोग जो थे उनको बोले ये डर गए अबू हनीफा और ये नहीं आ रहे करते। बहुत देर के बाद वो आए तो बोले आपको इतना टाइम क्यों लगा तो बोला कि मेरे को आने में इसलिए टाइम लगा क्योंकि वो रीजन याद नहीं मगर मैं इसलिए वेट कर रहा था मैं नदी थी बीच में तो नदी के पार मेरे को वापस आपके आना था तो मैंने देखा कि एक झाड़ अपने आप कट के फिर बोट बनी फिर वो अपने आप आरी वारी चली और पूरा बोट का डिजाइन हुआ जब वो बन गया जब मैं उसमें बैठा फिर आ गया तो मैंने क्या स्टूपिड बात कर रहे हैं अपने आप कैसी कोई चीज मैंने जब ये झाड़ अपने आप नहीं कर सकता अपने आप बोट नहीं कर सकती तो अपने आप दिन और रात यो अब आंटी अच्छे से बताएंगे बिल्कुल बिल्कुल यही कहा बिल्कुल सेम वर्ड टू वर्ड आपने यही बताया कोई भी मिस्टेक नहीं है ठीक है ना। तो ऑनलाइन भी लोग होते हैं तो मैं इसे दोहरा देती हूँ क्योंकि मैं करीब हूँ ना आवाज के ठीक है। तो बिल्कुल इन्होंने सही बताया इमाम अबू हनीफा वही जो हम चार मजहब है ना हनफी हनीफा कौन थे जिनको मानते हैं हनफी हम्बली शाफी और ये जब है ना सब तो इमाम अबू हनीफा और ये जो डिफरेंसेस हो गए चार इमाम में कि मैं शाफी को फॉलो करती हूँ मैं हम्बली को मैं फला को तो बड़े मजे की और जो अमेजिंग बात यह है बड़ी सरप्राइजिंग बात यह है कि एक दूसरे के शागिर्द और वो हैं उस्ताद और शागिर्द हैं सही ना बस ये कि ओपिनियंस अलग अलग हैं कि जो है ना कहते हैं ना कि डिफरेंट बुक थॉट ऑफ ओपिनियंस है ना वो हो गया तो हालांकि वो एक दूसरे के उस्ताद और शागिर्द हैं दीन ही बता रहे होते हैं सब तो और हमने जो है उसको फिरका कर दिया
हालांकि उन्होंने नहीं कहा था कि मुझे मानो फिरके बना लो। तो उन्होंने यही बात है जो इस सिस्टर आसमा ने बताया कि इमाम अबू हनीफा के बारे में आता है, बिल्कुल इन्होंने सही बताया कि उनसे ना एक दफ़ा देहरियों की एक जमात ने मुनाजरे का मुतालबा किया कि हम आपसे मुनाजरा करते हैं और हमें प्रूफ करके आपको बताना है कि वाकई अल्लाह खालिक है, क्योंकि आप तो इमाम है ना, वो तो इमाम थे साहब, तो स्कॉलर थे। तो इमाम अबू हनीफा ने रहमतुल्लाह अलैह ने इस चैलेंज को कबूल कर लिया और वो सारे खुश हो गए थे कि आज तो हम इनको हरा देंगे और इनके पास तो कोई जवाब ही ना होगा, तो हम अकल से साबित करेंगे। अकल का बड़ा होता है, लोगों साबित करेंगे कि कोई खालिक है ही नहीं। बहरहाल इमाम अबू हनीफा वक्त से एक घंटा लेट पहुंचे, जो उन्होंने टाइम दिया था तो लेट पहुंचे। तो उन लोगों ने पूछा कि आप इतनी देर में क्यों आए, तो उन्होंने कहा कि जब मैं घर से आ रहा तो रास्ते में एक नदी आ गई, एक दरिया आ गया और उसको उबूर करने के लिए मेरे पास कोई चीज ना थी, कोई बोट तो चाहिए ना, कोई मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन तो चाहिए वो ना थी, तो मैं रुक गया और इंतजार करने लगा कि कोई कश्ती आएगी। तो मैं देखता रहा इंतजार करता रहा। थोड़ी देर के बाद क्या हुआ, दरख्त कटे, बालों ने बाद उसमें से लकड़ी उठी और वो एक के बाद जो है तख्ता आके जुड़ने लगा और कहीं से कील आ गई और वो उसको ठुकने लगी और एक बोट बन गई, तैयार हो गई और मैं उसमें बैठकर पहुंच गया। तो उन्होंने कहा आप किस किस्म की बातें कर रहे हैं, ऐसे कभी हो सकता है क्या, खुद से खुद कभी कोई बोट बन सकती है? तो कहा तुम किस किस्म की बातें कर रहे हो, एक बोट और एक कश्ती खुद नहीं बन सकती, तो ये आसमान और जमीन खुद कैसे बन गए? यही जवाब उनके लिए काफी था। जज़ाकअल्लाह खैर, माशाल्लाह। तो ये खल्क का चैप्टर है ना, हम क्रिएशन का चैप्टर पढ़ रहे हैं, तख्लीक के बारे में पढ़ना और जानना है। तो यहाँ हमें जो एथियस के ख्यालात हैं, कोई भी ख्यालात हैं, ऐसे ख्यालात का तोड़ करना है और हम सबकी जिम्मेदारी है कि जो है आज के दौर के मुनासबत से ये बात बहुत अहम है कि किस तरह आज से कई सौ साल पहले इमाम बुखारी इस मौजू पर अहदीस को जमा की। तो कुरान मजीद के अंदर भी ऐसी बहुत सी आयतें हैं, तो जब हम पढ़ें तो हम रुक कर इसको सोचें और गौर करें कि कितनी पावरफुल आयत है ना, कुरान में भी सारा कुछ है ना, तो सारी तख्लीक के बारे में। तो हज़रत जुबैर बिन मुतम एक सहाबी थे, ठीक है, जो वो मुसलमान नहीं थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत सख्त दुश्मन थे वो, और कहते हैं कि आपसे ज़्यादा इस ज़मीन पर मुझे किसी से ज़्यादा दुश्मनी और नफरत नहीं थी, यानी आपसे बहुत नफरत थी, नऊज़ु बिल्लाह, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो एक मरतबा कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज पढ़ा रहे थे और उसमें सूरह तूर पढ़ा रहे थे। तो वो इस असना में कि वो सूरह तूर पढ़ा रहे थे, मैं मस्जिद में दाखिल हुआ, तो वो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, मुतम बिन जुबैर थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयत पढ़ रहे थे, अम खुलिकु मिन गैरी शैइन अम हुमुल खालिकून अम खलक समावाती वल अर्दी बल ला यूकिनून, क्या वो बगैर किसी चीज़ के किसी मादे के पैदा किए गए, या ये खुद ही खालिक हैं, क्या उन्होंने ये सब कुछ बनाया है, यानी खालिक के बगैर कोई चीज़ कैसे बन सकती है, क्या ये जो बहसें करते हैं क्या उन्होंने आसमान और ज़मीन तख्लीक किए हैं, बल्कि ये तो यकीन ही नहीं रखते, जब भी तो ऐसी बातें कर रहे हैं। तो जुबैर बिन मुतम कहते हैं कि मैं उन्हीं लोगों में से था जो इन बातों पर यकीन नहीं रखता था, खालिक पर, क्रिएशन पर। तो जब मैंने ये आयतें सुनी तो मेरा दिल जैसे कि उड़ गया, मेरा दिल हवा हो गया, वक़रल ईमान, करार समझते हैं ना, करार पकड़ना, वक़रल ईमान फी कल्बी, बताएं वक़रल ईमान, वक़रा और करार पकड़ा, अल ईमान ने, ईमान ने फी में कल्बी मेरे दिल, या क्या बता रहा है, कल्ब का या मेरे, तभी इशराली सदरी वयसिली अमरी मैं वालू ली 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 आया है ना, हाँ। तो वक़र अल ईमान फिर कल्बी, मेरा दिल जैसे उड़ गया और मेरे दिल ने ईमान ने जैसे करार पकड़ लिया, ईमान बैठ गया उसमें सब्त हो गया और ईमान मेरे दिल के अंदर करार पकड़ गया और जड़ पकड़ गया। देखिए अल्लाह ताला बदलना चाहे तो एक आयत से, क्योंकि तो अरबी दान थे ना, तो बस ये पढ़ी के तो आयत सुनी और बस ईमान करार पकड़े। तो ये हकीकत है कि इंसान अगर गौर करे आयतों में तो जो है ईमान आ जाता है, कुरान पढ़ने से ना ईमान में इजाफा होता है। आयतों में तो जो भी गौर करेंगे ना, जब कुरान की समझ हो, यानी कि ट्रांसलेशन हमें आती है, जब भी तो आयतें असर करेंगी, तो पढ़ते रहते हैं ना, हमें पता ही नहीं चलता कि लिखा हुआ। अब आप देखिए हदीस में चाहे हमारी एक हदीस कम हो, लेकिन मैं क्यों आयतों का वटवर, आपने देखा अक्सर जुमे के दस में भी कि आप लोग जहाँ से हम लोग कुरान को ले, मैं भी और आप भी, तो हमें क्या हो कि हमें ये नहीं पता, यानी कि ये लोग क्या कहते हैं कि कुरान बहुत अच्छी किताब है लेकिन मुसलमान नहीं अच्छे, इसकी तालीमात अच्छी हो सकती, क्योंकि हमारे अमल ही नहीं, अमल कैसे होंगे जब हम खोल खोल के पढ़ेंगे नहीं कुरान को। और ये लोग हंसते हैं
कहते हैं कि बस ये एक ऐसी किताब है कि इसके पढ़ने वाले इसको पढ़ना तो जानते हैं लेकिन मायने नहीं आता है। आपको पता है जी, बिल्कुल अल्लाह को मानते, अल्लाह की मानते नहीं, बिल्कुल सही बात की। तो आपको पता है इवन अरब्स भी कहते हैं कि मैं तो समझती थी जब सऊदी अरब में रहती थी तो मैं जब भी अरब में कोई मिलता मैं कहती थी अल्लाह ये तो अरब है ना, तो इनको तो बड़ा अच्छा था। कितनों से मैंने पूछा, कभी पढ़ी लिखी लड़कियां भी यंग मिल जाती थी तो इंग्लिश भी उनको आती होती थी, लंदन से और यूएसए से पढ़ पढ़ के आई थी, कहती थी नहीं बट फॉर तफसीर वी नीड समबडी, वी नीड तफासीर अल कुरान, हम तफसीर चाहिए होती है हमें, तफसीर के बगैर कुरान नहीं समझा जा सकता, क्योंकि साहिब कुरान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफासीर की है ना और सारी हदीस को बयान किया, तो कुरान और हदीस साथ साथ चलते हैं ना, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया सब, इसीलिए हम हदीस कोर्स भी बैठे हुए ना कर रहे हैं ना, अल्लाह ताला हमें करवा रहा है, हमारा कोई नहीं इसमें कमाल है, वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह। अब इमाम शाफी के बारे में आता, ये किस्सा भी आता है आपको, अच्छा आता होगा, उन्होंने सुनेंगी तो, उन्होंने इस किस्म के लोगों से बात कर रहे थे, कौन इमाम शाफी, अब फिर ये हो गए ना चार इमाम, हम्बली शाफी मालिकी, ठीक है। तो इमाम शाफी के बारे में आता है, उन्होंने इस किस्म के लोगों से बात कर रहे थे, इसी किस्म के एथियस्ट, तो कहते हैं कि तुम्हें कैसे यकीन है कि अल्लाह ही हर चीज़ का खालिक है, वो पूछते हैं इमाम शाफी से। तो उन्होंने कहा कि जब एक पत्ता होता है ना पत्ता, जब रेशम का कीड़ा उस पत्ते को खाता है, एक रेशम का कीड़ा भी होता है ना, जब रेशम का कीड़ा इस पत्ते को खाता है तो रेशम पैदा होता है, वही पत्ता, और जब गिजाल, गिजाल कहते हैं हिरन को, ठीक है ना, गिजाल, जब गिजाल या हिरन खाता है तो मस्क पैदा होती, खुशबू पैदा होती है, वही पत्ता है, रेशम के कीड़े ने खाया जो रेशम पैदा करता है तो क्या पैदा हो गया, हाँ तो रेशम पैदा हो जाता है, और जब गिजाल या हिरन खाता है तो मस्क पैदा हो जाता है, और जब मक्खी खाती है तो उससे शहद बनता है। तो एक ही तरह की वेजिटेशन में मुख्तलिफ चीजें कैसे बन जाती हैं, तो ये कौन मनाने वाला है, ये अल्लाह ही है, अल्लाह ही है। तो कायनात में गौर व फिक्र करना चाहिए, आयत कौनी जो है ना उनमें हमें गौर व फिक्र करना चाहिए, आप निकलती हैं ज़मीन में, अभी जैसे आप स्नो मेल्ट होती हो रही होती तो उसको देखें, स्नो पड़ रही होती तो उसमें गौर व फिक्र करें, यहाँ तो हर तरह का मौसम आपको मिलता है ना, है ना, खिजा भी है, बहार भी है ना, फॉल भी है, तो वो पत्तों में दरख्त में सूख जाता है तब भी गौर करें कि स्प्रिंग आ गई तो जर्द हो गए पत्ते एकदम, और अगर वो आया है और स्प्रिंग आ गई तो जर्द नहीं हुए तो खिले और फूले अच्छे सरसब्ज हो गए, ऑटम आया खिजा आई तो हो गए, तो सुबहाना माँ खलकता हाजा बातिला सुबहानक फकीन आजा बन्नार। और आप लोग याद भी कर रही हैं, आपका होमवर्क भी है, सूरतुल आले इमरान की आखिरी आयत ना याद भी कर रही, तो इसमें हमें गौर व फिक्र करना चाहिए। बहुत से लोगों को ये होता है कि ईमान कैसे बढ़ता है, पूछते हैं ना, ईमान में इजाफे का तरीका ही है ये, क्या है कि गौर व फिक्र, कुरान में गौर व फिक्र करें, तो ईमान में इजाफे से क्या होता है कि कुरान की तिलावत करें, इजाफा करने के लिए कुरान की बहुत ज़्यादा तिलावत करें, मतलब से पढ़ें, तर्जुमे तफसीर से पढ़ें, और मजालिस, अच्छी मजालिस में हाजिरी देना है, अच्छे लोगों के साथ साथ बैठना है, और कायनात में गौर व फिक्र करना है ना, मजालिसतुस्सालिहा है ना, अल्लाह की जो ये क्रिएशन जो है सारी, जो अल्लाह की तख्लीक है उनमें गौर व फिक्र करें, और जो है इसको मुख्तलिफ तरीके से समझना चाहिए। तो गौर व फिक्र से क्या होता है कि फ़ायदा क्या है कि ईमान में इजाफा होता है ना, तो ये अल्लाह ने भी कहा अफला तदब्बरून अफला ताकिलून अफला यशरून, तो हम सबको अल्लाह की इनायात को, इनकी निशानियों को समझना चाहिए। अब ये आयत अब ज़रूर मैं अभी जो पढ़ रही हूँ ना, तो सिस्टर उज़्मा उसमें डालिएगा, व्हाट्सएप पे पोस्ट कीजिएगा, सनोरीहिम आयातिना फिल आफाकी वफी अनफुसिम, सनोरीहिम से शुरू करें, सनोरीहिम आयातिना फिल आफाकी वफी अनफुसिम हत्ता यतबयना लहुम अन्नहुल हक, हम उन्हें अपनी आयात में अपनी हम उनको अपनी कायनात में और उनके नफ्सों के अंदर आयात दिखाएंगे, निशानियाँ दिखाएंगी, तख्लीक की निशानियां दिखाएंगे, यहाँ तक के उनके लिए वाज़े हो जाएगा कि यह बिल्कुल सच है और ये दीन सच है, किताब अल्लाह हक है। ठीक है, अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं कायनात में होराइजन में निशानियां दिखाऊंगा, आफाक में भी दिखाऊंगा, कायनात में भी दिखाऊंगा, ठीक है ना, सनोरीहिम आयत है ना फिल आफाक वफी अनफुसिम, होराइजन में आफाक में भी दिखाऊंगा, उनके नफ्सों में भी दिखाऊंगा, हत्ता के क्या होगा कि तबैयना लहुम अन्नहु अलहक, हत्ता के उन पे वाजे कर दूं कि हो जाएगा कि ये बिल्कुल हक है, सच है, दीन भी और किताब अल्लाह भी हक है। तो दीन कोई खेल और मजाक नहीं है बल्कि यह यकीनी हकीकत है। तो अब हमने जो कुछ पढ़ा इन चीज़ों को हम दिल में रख कर गौर व फिक्र करेंगे, तख्लीक में और काफ़ी अब कर चुके हैं माशाल्लाह,
ये पहले होना था, लेकिन हमने जन्नत, आप लोग बीच में से आए थे, छुट्टी शुरू हुई थी तो हमने जन्नत पे शुरू कर दिया था, क्योंकि साथ ही दोजख का आ रहा था, तो मैंने कहा डर ही ना जाए कि भाई, तो जन्नत पे हमने शुरू किया था कि अल्लाह से मोहब्बत पैदा हो, क्योंकि खालिक जो है ना वो ही बना सकता है और वो ही हमें बता सकता है कि हम कहाँ से आए और सब कुछ कैसे बन गया, कोई और नहीं बता सकता। खालिक को हक है कि वो खल्क की इब्तिदा के बारे में बताए कि पहले क्या पैदा किया, कैसे पैदा किया, और फिर जो है आमन तो बिल्ला कहेंगे तो इससे ईमान में मजबूत होगा ना, आमन तो बिल्ला व रसूली। अच्छा, नमरूद यकीन नहीं करता था ना कि अल्लाह जिंदा है, अल्लाह जिंदा करता है, अल्लाह मारता है, वो कहता था मैं पैदा करता हूँ, मैं जिंदा करता हूँ ना। नमरूद कौन था, किस जमाने में था? जी बादशाह था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में था, और जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी उसके साथ शामिल थे, और नहीं वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद आज़र, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद आज़र उसके उनके साथ शामिल थे, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया था नमरूद ने और इब्राहिम अलैहिस्सलाम। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि सब अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं, तो ये बहुत बड़ा प्रूफ है ना कि उन्होंने गौर व फिक्र किया था ना, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने चांद में, सूरज में गौर व फिक्र किया, कायनात में, तो ये बहुत बड़ा प्रूफ है कि अल्लाह खालिक है, मुदब्बिर है, मालिक है, मेंटेन करने वाला है और चलाने वाला है सारी चीज़ों के। अल्लाह लहुल खल्कु वल अमरु फतबारक अल्लाहु अहसनुल खालिकीन, ये आयत भी आप पोस्ट कर दीजिएगा, अल्लाह खबरदार लहुल खल्क उसकी की तख्लीक है, वल अमरु और हुक्म भी उसी का है, फतबारक अल्लाहु अहसनुल खालिकीन। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तो अब हम किताब बदुल खल्क शुरू करते हैं कि तख्लीक की इब्तिदा कैसे, ये वाज़े हो गया ना सबको, ठीक है ना। तो हदीस नंबर, इसकी पहली हदीस है, बाबू, सबके हाथों में, बाबू मा जा फी कौल इल्लाही ताला, कौन सा बाब है ये, हुवल्लज़ी यब्दउल खल्का सुम्मा युईदुहु वहुवा अहवनु अलैह, बाब अल्लाह ताला ने जो सूरत रूम में फरमाया है वही तो खुदा है जो पहले पहल पैदा करता है। देखा आपने, वहुवल्लज़ी वही तो खुदा है, यब्दू युब्दी हो, युब्दी क्या होता है, यब्दू क्या होता है, पहले पहल पैदा करना, अदम से वजूद में लाना, ठीक है, सुम्मा युहिदू फिर दोबारा भी पैदा करेगा, वहुवा अहवनु अलैही और दोबारा पैदा करना उसके लिए ज़्यादा आसान है। आयत समझ में आ गई, ये आयत समझ में आ रही है। अच्छा अच्छा, अब इसकी तफसीर है कि वकाल रबी इबन हुसैमी वल हसन, तो रबी इबन हुसैम और इमाम हसन बसरी ने कहा, कुल्लुन अलैहा अहिनुन, के अल्लाह पर सब आसान है, कुल्लुन सब। अच्छा ये आपके पास नहीं होगी, सुना डॉट कॉम में नहीं होता है, थोड़ा सा ये ओपनिंग इमाम बुखारी देते हैं। अच्छा किताब, अच्छा हम किताब का यूं करेंगे कि आप लोग कोई भी वर्जन अगर ये मंगवा देते हैं ये तो ठीक है, ठीक है, अगर आप, हाँ मंगवा देंगे वो नहीं। अच्छा अगर वो नहीं भी मंगवाने का पूछा, नहीं मंगवाने का नहीं पूछा, उन्होंने बोले अभी वो तो बोल रहे थे अभी इसको कोई पूछता नहीं है, आप वो वाला। अच्छा वो सेल करना, हाँ सेल करना होता है ना, पूरा मदरसा पढ़ रहा है इसको, तो कितने हजारों में लोग पढ़ रहे हैं, हजारों में लोग पढ़ रहे हैं। तो और ये एक और बात बता रही हैं, उज्मा कह रही हैं, उज्मा जी के आप लोग सुन्ना डॉट कॉम से कर रहे हैं ना, तो कह रही है वर्डिंग्स वही होते हैं जो इस किताब के, है ना, तो वो लेना कि इंटरनेशनल जो हमें इंटरनेट पे भी मिल जाए। आप बताएं वो किताब अच्छी ना, किताब भूल गए नहीं लाए, कोई जिल्द नहीं मिल रही है, तो वो अच्छा ना कि आप जहाँ से खोले, क्योंकि ज़ाहिर है ये हमारी आईटी इंचार्ज है तो ये हमें भेज रही होती है हदीसें, तो ये कह रही इन्होंने एक बहुत अच्छी बात बताई कि वर्डिंग्स वही होते हैं जो हम इसमें पढ़ रहे होते हैं, या आप कोई और भी ले लें तो उसके लिए ये है कि फिर हमें जिस जिल्द से ये पढ़ी जाएगी क्लास में तो फिर वो जिल्द आपको निकालनी पड़ेगी ना, वो जिल्द आपको निकालनी पड़ेगी, मतलब दूसरे वर्जन आप लेते हैं तो फिर अगर हम चाहरूम पढ़ें तो उसकी पता नहीं कौन सी जिल्द हो, क्योंकि जो आपने भेजी ना वो जिल्द हमने टैली की है ना, हमने फोन पर काफी लंबा तबसरा किया, वो हमने टैली की, तो वो उसका ट्रांसलेटर अलग है, वर्ड्स भी दूसरे हो जाएंगे, हाँ हाँ सब वही होगा, अरेबिक वही होगी, लेकिन अब आपने किसी तरह एक चीज बोली, मैंने किसी तरह अपने अल्फाज में बोली, हाँ होता वही, अरेबिक वही होगी, ट्रांसलेटर भी वही होगा, लेकिन वो वर्डिंग्स में थोड़े से फर्क हो जाएंगे। और फिर कितने हम में से ऐसे जो हम थोड़े उर्दू में भी माहिर नहीं है ना, जैसे कोई लोग इंग्लिश में माहिर नहीं तो कोई उर्दू में होता है ना जबान जबान, तो अब ये जो है ना, तो ये बात होती है कि आपके पास हाथ में है नहीं, तो ये फायदा होता है किताब का कि सारी चीजें हमें डॉट कॉम से नहीं मिलती है, डॉट कॉम बहुत मुफीद होते हैं,
क्या करना चाहिए अगर ये नहीं मिल रही, इसके हम आपको स्नैपशॉट भेज देते हैं। तो अभी आप ये करें कि कोई भी जिल अगर खरीदना चाहती है तो खरीद लें, लेकिन उसमें ये कि हमारी फिर ये वॉल्यूम का भी फर्क आ जाएगा। यस, अभी तो आप शुरू का ये जो इंट्रोडक्शन हमारे पास नहीं है तो उसका स्नैपशॉट दे दें, स्नैपशॉट दे दें, हाँ प्रिंट करके निकाल, तो sunna.com पर तो ये मिल ही रहा है ना। हाँ तो ऐसा करते हैं, इसको हम ना फिर स्नैपशॉट ले लेंगे तो आप लोगों को समझ आएगा। ठीक है, अभी आप ले लीजिएगा स्नैपशॉट। नहीं नहीं, अभी मेरे पास नहीं है जो मैं इंट्रोडक्शन। अच्छा, अभी आप समझ लेना क्योंकि आपके पास स्नैपशॉट बात ही नहीं, इसको नहीं पढ़ रहे। हाँ तो उसमें ये होता है ना, आपके हाथों में तो पढ़े, मैं सिर्फ समझा दूँ। होता ये है कि हर चैप्टर, हर बाब शुरू किए, कोई भी किताब शुरू करने से पहले इमाम बुखारी क्या करते हैं कि आपको पता है कि कुरान से ही सब कुछ आया ना, पहले कुरान है फिर हदीस है ना, फिर साहिब कुरान है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का ये उसलूब है कि वो कुरान जैसे बदुल खल्क है, हम ये चैप्टर पढ़े तो इसमें उन्होंने जो स्टार्ट किया है ना, तो उसमें उन्होंने कुरान के कुछ तख्लीक, जहाँ जहाँ तख्लीक की आयात है उनमें से वर्ड्स लिए। जैसे उन्होंने लिया है अफ़ाइना वहीनुन आहवनु, ठीक है ना। अब पूरी उन्होंने आयत नहीं ली क्योंकि ये तो कुरान नहीं बना बहुत लंबा, इनको तो हदीस बयान करनी। तो ये इससे बहुत अच्छा हुआ है कि अब यहाँ से हमने वर्ड्स देखे तख्लीक के, क्योंकि हमारा तख्लीक का बाब है, क्रिएशन का चैप्टर है। अब हमने जाके उसकी तदबीक की कहाँ पर, कुरान में। कितना अच्छा हो जाएगा ना कि हम सारी फिर वो आयतें पढ़ेंगे, अच्छा ये भी अल्लाह ने क्रिएट किया, ये भी क्रिएट किया, और वो हदीसों में बता भी रहे हैं आगे, ठीक है ना। तो आयत पूरी वो कोट नहीं करते, तो ये बहुत अच्छा होता है। तो फिर इसको आप पढ़ें और जाके आपका कुरान का, आज तो आपके हाथ में नहीं तो दौरान या कुरान हो जाएगा आपका। तो जब ये आपको हम भेजेंगे, अभी आज भेज देंगे ना, अभी स्नैपशॉट ले लेंगे क्लास के बाद, वो आपको भेजी जाएगी। तो यही आयतें आप पढ़िएगा ना तर्जुमे में देख के, और आयतें पढ़िएगा तो इससे बड़ा अच्छा होता है कि क्या क्या मतलब जो भी चैप्टर होता है तो कुरान से उसकी आयत पूरी नहीं लिखते, वर्स लिख देते हैं और उसको किस तरह उलमा ने समझाया है, ठीक है ना, वो भी लिख देते हैं कि रबी बिन जो है हुसैन ने क्या कहा, फला ने क्या इसका कहा, इसका मायने क्या निकाला। फिर इसमें ये और भी हमें इंटरेस्टिंग हो जाता है कि अरेबिक वर्ड का मीनिंग अरेबिक में होता है और तर्जुमा तो है ही आपके पास, तो अरेबिक भी हमें ज़्यादा पता चलती है माशाल्लाह। इसको आप बहुत अच्छा लगता है, इंटरेस्टिंग लगता है नॉलेज में भी, और ईमान वैसे भी कुरान की आयत से तो यही आपने पढ़ा ना कि ईमान में इजाफा होगा। तो चले मैं फिर ये वाली है आपके पास हदीस, हद्दसना मोहम्मद इब्न कसीरिन अखबराना सुफियानु, यही है फर्स्ट वाली, यही जी, अखबराना सुफियानु अंजाम इब्न शद्दादिन अनसफान इब्न मोहरिजिन। क्या वो मिल गई सबको? अन इमरान, चले सुन ले, चले अम इमरान इबन हुसैन रदी अल्लाह अनुमा काला जा नफर उम बनी तमीम इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, हमसे मोहम्मद बिन कसीर ने बयान किया। इमाम बिन कसीर जो है इमाम बुखारी के उस्ताद हैं और ये हदीस के रावी हैं, इमरान बिन हुसैन। ठीक है, अब बताएं इमरान बिन हुसैन कौन है? हासिन नहीं, ये हासन, ये स्वाद से हुसैन है जी। बताएं आपने इनकी, तो इनके मुताबिक जी थोड़ा सा पढ़ा था आपने, इमरान बिन हुसैन हा स्वाद या नून रजी अल्लाह, आपने पढ़ा था ना। सहाबी थे जी, 37 साल इनके वालिद और ये थे अबू हुरैरा जो थे, 7 हिजरी में मुसलमान हुए थे जी, और इनको उमर बिन खत्ताब ने बसरा में भेजा और ये फरिश्तों का सलाम सुना। जजाक अल्लाह खैर, ठीक है। उन्होंने दाग, बीमारी हो गई थी तो उन्होंने दाग लगवाए थे, तो दाग लगवाने से उनको फायदा नहीं पहुंचा तो फरिश्तों का सलाम भी रुक गया था क्योंकि दाग मनाए लगा। तो दाग लगवाने से रोका तो सलाम दोबारा। जजाकअल्लाह खैर, ठीक है। तो अब जब भी हदीस खोलेंगी, अपनी फैमिली में बैठेंगी तो आप इमरान बिन हुसैन के बारे में भी बताएंगी, ठीक है? हाँ ठीक है ना, तो लिखेंगी ना। तो अल्लाह ताला ने पहले किसको पैदा किया था 50,000 साल पहले दुनिया के बनाने से? कलम, कलम आदम अलैहिस्सलाम को पैदा कर, लेकिन कलम और क्या है? सूरतुल कलम और सूरतुन नून पूरी एक सूरत है आपके पास, ठीक है ना, उसकी कसम खाई है अल्लाह ने। तो कलम का बहुत अहम है, लिखा करें, ठीक है। अच्छा, तो इसको इमरान बिन हुसैन रदी अल्लाह, अब अभी कौन क्या पढ़ रही है ये किताब, बदुल खल्की की पहली, फर्स्ट फर्स्ट नहीं है ना, बदुल खल्की यही है फर्स्ट। ओ मैं तो बदुल वही खोल के बैठी, सब लोगों ने क्या खोला हुआ है। चले कोई बात नहीं, चले आप लोग सुन ले, सुन खुल जाएगा इसमें। चले खोल ले, खोले 5 मिनट ले, चले खोल ले, खोले खोल लें फिर उसमें सबको खोल दें तो अच्छा लगे। कैसे खोलेंगे? नंबर लिख के अभी वो
आपने खोल लिए? हाँ लोड हो रहा है, ठीक है ठीक है। आप लोग आफाफ से ना सब मेरा वो ले लेना, क्या ले लें, पासवर्ड और वो सब। चले तो मैं पढ़ूँ, पढ़ना शुरू करूँ? ठीक है चल पढ़ते। तो अब देखिए फायदा है ना, जब भी आप हदीस खोलें तो आपको पता चले कि देखिए, अब जैसे इमरान बिन हुसैन का आपको पता था है ना, ठीक है ना। तो इसको इमरान बिन हुसैन से रिवायत किया तो उन्होंने कहा कि क्या कहते हैं कि काला जा नफरुम मिन बनी तमीमिन इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के फरमाया कि उन्होंने कहा कि बनी तमीम के कुछ लोग आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, मिला सबको। फकाला, आपने फरमाया या बनी तमीम, ए बनी तमीम अब शुरू, तुम खुश हो जाओ। अस्मा जी आपको मिल गया? चले कोई बात नहीं, सिर्फ सुनते जाए। हाँ आप शुरू, तुम खुश हो जाओ, ठीक है। तो चले आप भी सुने, कोई बात नहीं ना, सुनने से भी बहुत कुछ फर्क, आप लोगों को तो आती है माशाल्लाह अरबिक समझते। अब शुरू, तुम खुश हो जाओ। क्या हुआ कि इमरान बिन हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु, जिसकी इन्होंने थोड़ा सा जिनके मुतालिक बताया ना अभी सिस्टर उज़्मा ने, ये रिवायत कर रहे हैं, ठीक है, ये हदीस रिवायत कर रहे हैं कि नबी सल्लल्लाह, बनी तमीम एक कबील, एक वो था कबीला था, उसके कुछ लोग हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो आपने फरमाया कि बनी तमीम तुम खुश हो जाओ, अब शुरू तुम खुश हो जाओ। फ़कालू, उन्होंने कहा बशरतना फ़ातना, जब आपने ये फरमाया ना कि तुम खुश हो जाओ तो वो फरमाते हैं तो हमको कुछ दिलवाइए, यानी कुछ हमें दीजिए। अब जब आपने कहा है कि तुम खुश हो जाओ तो अब हमें कुछ दीजिए। फ़तग़य्यरा वजहू, तो आपके चेहरे मुबारक का रंग बदल गया। आप खुशखबरी दे रहे थे उनको, किसकी, के खुश हो जाओ, ठीक है ना, खुशखबरी दी थी आपने उनको, इस्लाम लाने की वजह से आखिरत की भलाई की खुशखबरी दी थी। इस्लाम जो लाते हैं तो ये खुशखबरी है ना, मुसलमान होना तो खुद दुनिया और आखिरत की बड़ी भलाई मिलेगी, तो ये बड़ी बड़ी नेमत है ना। तो आपने उनको खुशखबरी इस बात की दी कि तुम इस्लाम में दाखिल हो गए और जो है भलाइयाँ, खुशखबरी है इस्लाम में, तो भलाई आखिरत की भी भलाई है, तो और ये बड़ी नेमत है। तो उन्होंने कहा, आपने कहा आप शुरू खुश हो जाओ, तो फ़कालू बशरत बशरतना फ़ातिना, तो आप जब ये फरमाते हैं हमें, जब खुशखबरी दे रही तो हमें कुछ दिलवाइए, कुछ हमें दीजिए, तो आपके चेहरे मुबारक का रंग बदल गया, ठीक है। फिर फजाअहु अहलुल यमने, फिर यमन के लोग आपके पास आए। फ़काला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया या अहलुल यमनी, ए यमन वालो, इकबलुल बुशरा, इकबलु यानी कबूल कर लो, समझ आ रही है, हाँ इकबलुल बुशरा, तो यमन वालो तुम इस खुशखबरी को कबूल कर लो। इज लम यकबल बलहा बनु तमीमिन, जिसको बनु तमीम ने कबूल नहीं किया, इस्लाम लाने की, इस्लाम में आके भलाइयां रहने की, उल्टा वो मांगने लगे कि खुशखबरी का मतलब हमें कुछ दीजिए, ठीक है ना। जैसा माइंड सेट होता है ना वैसा इंसान होता है, जैसा माइंड सेट होता है। तो कालू, वो कहने लगे कबिल ना, हमने कबूल की, यमन वालों ने कहा हमने कबूल कर ली, आपने खुशखबरी दी हमने कबूल कर ली, ठीक है ना, इस्लाम की खुशखबरी उन्होंने कबूल कर ली। कबिल ना, फाखजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उन्होंने कहा कि हमने कबूल की, वो कहने लगे हमने कबूल की। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फाखजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहद्दसु बदअल खल्की वल अर्शी, फिर क्या हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तिदाए आफरीनिश और अर्श का जिक्र फरमाने लगे। क्या हुआ इनको खुशखबरियां देने के बाद, बनी तमीम ने कबूल नहीं की, उन्होंने नहीं, उन्होंने कबूल नहीं की, क्या मतलब, उन्होंने कहा कि हमें जब खुशखबरी दें तो कुछ हमें इनायत कीजिए, कुछ हमें दिलवाइए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो आ गए यमन के लोग, तो कहा कि तुम लोग खुशखबरी कबूल करो, उन्होंने कहा कबूल ना, हमने कबूल कर ली, ठीक है, उन्होंने नहीं कहा कि हमें कुछ दीजिए, ठीक है ना। खुशखबरी किसकी थी मुझे बताइए, हाँ इस्लाम लाकर, इस्लाम लाने की वजह से आखिरत की भलाई की खुशखबरी दी थी, जो कि बड़ी नेमत है, ठीक है। फिर क्या हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदुल खल्क यानी तखलीक की इब्तिदा कैसे हुई उसको बताना शुरू कर दिया, ठीक है, जो कि अब हम पढ़ रहे हैं ना कि आफरीनिश अर्श का जिक्र फरमाने लगे। अब क्या हुआ, फजा रजुलिन, उस वक्त एक शख्स आया, फकाला, उस एक नामालूम आदमी आया, कहने लगा या इमरान राहिलतुका तफल्लतत, यानी वो कहने लगा ए इमरान, ओ इमरान, तेरी ऊँटनी निकल के भागी। इतनी अच्छी बातें हो रही हैं, जैसे दौजक की हो रही है, एक नामालूम शख्स आता है किन के पास, यही इमरान बिन हुसैन के पास,
जो रावी हैं उनके पास आता है, वो उनके पास नहीं आता जब ये हदीस हो रही है, सब लोग बैठे हुए हैं यमन वाले, तो कहते हैं ओ इमरान तुम्हारी ऊँटनी तो भाग गई, भाग के निकल गई, लैतनी लम अकम, लैतनी हाय मेरी कमबख्ती है, मेरी बदबख्ती, लम नहीं अकम मैं खड़ा होता, अकुम समझे ना, अकुम कुम यानी खड़ा होना, कि अकुम यानी मैं, आ आ आ मैं, कुम खड़ा होना, ठीक है। तो वो कहने लगे कि काश मैं आज़र ससम की सोबत से ना उठता और बातें सुनता, मतलब लफ्जी तर्जुमा तो ये होता है लैतनी काश के लम नहीं अकुम अ मैं कुम खड़ा होता, मैं ना खड़ा, समझ आ गई पूरी। अब तो आप बहुत अच्छा तर्जुमा कर लेती माशाल्लाह, फ़र्क पड़ रहा है ना हम लोगों को, मुझे भी आपको भी माशाल्लाह बहुत फ़र्क पड़ा, ठीक है। तो अब इमाम बुखारी जो रहमतुल्ला है, एक तो ये कुरान के वर्ड्स लाते हैं, ठीक है, फिर आपको जाके पूरी आयत नहीं होती, हम जाके उसकी कुरान में तदबीक करें, तदबीक की क्या स्पेलिंग है, तदबीक, ठीक है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह क्या कहते हैं, एक सनद से छोटी सनद लाते हैं और बड़ी तवील सनद भी लाते हैं। अभी एक छोटी सनद भी हमने पढ़ी इसी हदीस की, अब बड़ी तवील सनद आ रही है, ठीक है, तो वो तफसीर होती है। इमाम बुखारी क्या करते हैं, अभी छोटी सनद पढ़ी ना, अब इसकी बड़ी सनद आएगी तो वो तफसीर होगी। तो सनदें मुख्तलिफ भी बताई गई हैं, मुख्तलिफ भी होती है ना, कभी किसी ने रिवायत की, कभी किसी साहबी ने रिवायत की, तो समझ आ गई। तो इसीलिए हमारे पास बहुत सारी हदीसें होती हैं। चले फॉलो कर गए, मैं पानी पी लूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिल गया आपको, मिल गया, अच्छा। अब हदसना, हाँ आपका क्या है, 4, हाँ देखें मेरा 414 है। ये चीजें फर्क हो जाएंगी, खरीद तो लें आप कोई भी, लेकिन ये कि फिर मेरी वॉल्यूम कोई और आपका और चाहे तो आप लोग खरीद सकते हैं, क्योंकि अरबी मतन वही होगा सबका ना, लेकिन वॉल्यूम डिफरेंट हो गए वो, क्योंकि वो भी हमने टैली किया, मैंने उजमा ने काफी टाइम लगाया फोन पे। हद्दसना, चले अगली हदीस, हद्दसना उमर इब्न हफ्सी इब्न गियासिन, हद्दसना अबी, हद्दसना अलआमच, हद्दसना जामी इब्न शद्दाद, अन सफवान इब्न मुहरिज़, अन्नहु हद्दसहु अन इमरान बिन हुसैन रदी अल्लाहु अन्हुमा। अच्छा, अब ये जो है हदीस इमाम बुखारी ने ली है, हदीस उमर बिन हफ्स बिन गयास से, और इसके रावी वही हैं सफवान रदी अल्लाहु अन्हु। तो उन्होंने वो कहते हैं कि उन्होंने कहा, क्या कहा, कि काला, उन्होंने कहा, दखल तु अलैन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज़र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, इतने क्या हुआ, उन्होंने कहा कि मैं आज़र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया, मैं दाखिल हुआ, ठीक है, मैं आज़र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया, मैं हज़रत के पास गया, फिर क्या है, दखल तो अल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वह अकल तो नाकती बिल बाबी, ठीक है, और मैंने क्या किया, अपनी ऊँटनी दरवाजे पर बांधी। नाका क्या होता है, ये नाका था किस सूरत में आया है, वो जो है ना, सुई के नाके में नहीं, नाकता कहते हैं ऊँटनी को, कि कौम के एक बड़े बदबख्त ने, उनकी कौम के बड़े बदबख्त ने, वो पैगंबर थे ना, कि उनको आजमाइश के लिए नाकता दी थी, ऊँटनी दी थी, कि वो उसको कोई ना छेड़ना, एक दिन वो पानी पिएगी, एक दिन तू पीना, ठीक है ना। तो नाकता वहाँ भी उस आयत में भी आया है, ठीक है। तो जी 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 सवाल अलग, तो नाकती, तो वह अकल तू नाकती बिल बाबी, बाप समझते हैं दरवाजा, बी साथ, ठीक है ना। तो आप तो वो कहते हैं कि और अपनी ऊँटनी दरवाजे पर बांध दी, फताहु नासुन मिन बनी तमीम, अब ये वही हदीस है, इसकी बड़ी सनद है। तो कुछ लोग बनी तमीम के आपके पास आए, फकाला आपने फरमाया, इकबलुल बुशरा या बनी तमीम, कि आपने फरमाया कि कबूल, खुशखबरी कबूल करो, ठीक है, तो खुशखबरी कबूल करो ए बनी तमीम। कालू, तो उन्होंने दोबारा कहा, उन्होंने क्या, कद बशर तना फातिना, कि अब आप अपने खुशखबरी दिए तो कुछ रुपया दिलवाइए, ठीक है ना, वही बात, मर रतई ने दो मरतबा, उन्होंने ये बात कितनी मरतबा कही, दो मरतबा के दे। तुम्मा दखला अलैहि नासुन मिन आलिल यमन, फिर यमन वाले कुछ लोग आपके पास आए, ठीक है, फकाला, तो आपने उनसे भी यही फरमाया, इकबलुल बुशरा, ये खुशखबरी कबूल करो, या आलल यमन, यमन वाले, इस्लम यकबलहा बनू तमीम, क्योंकि बनू तमीम ने इसको कबूल नहीं किया। कालू, तो उन्होंने अर्ज किया, कद कबिलना या रसूलल्लाह, उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, हमने बखुशी कबूल किया, जे ना, ठीक है,
जे ना नसलों का हाजल अमरी, फिर कहने लगे हम आपके पास आलम पैदाइश का हाल पूछने आए। हाजल अमरी कह दिया गया कि इस बारे में मालूम करने, ठीक है, इस हुक्म के बारे में मालूम करने, मतलब क्या होता है, क्या मालूम करने आए थे, आलम की पैदाइश का, क्योंकि बाब ही उसका है ना। काला, आपने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कान अल्लाह वलम यकुन शैउन गैरु, अल्लाह ही की ज़ात थी उसके सिवा कुछ ना, कोई चीज़ ना थी। वकाना अर्शहु अलल माई, और उसका अर्श पानी पर था। वकतबा फिज़िक्री कुल्ला शैइन, और लोहे महफूज में उसने हर चीज़ को लिख लिया। वखलक़स समावाती वलर्दे, और आसमान और ज़मीन पैदा किए। फनादा मुनादिन, अब ये बात हो ही रही थी कि एक पुकारने वाले ने आवाज़ दी, ज़ाबत नाक़तुका या इब्न हुसैन, ज़ाबत नाक़तुका या इब्न हुसैन, ओ इब्न हुसैन तू तेरी तुम्हारी ऊँटनी चल दी, ठीक है, तुम्हारी ऊँटनी चली गई, ज़ाबत चली गई, ठीक है, चली गई। तो फन तलक़त, ये फन तलक़ा का लफ्ज़ कहाँ आता है, सूरतुल कहफ पढ़ती है ना हर जुम्मे को, फन तलका, वो चल दिए, कौन चल दिए, मूसा अलैहिस्सलाम, और कौन चल, फन तलका मूसा अलैहिस्सलाम, खिज़र अलैहिस्सलाम, फन तलका आता है ना, चल दी। अब आपको वहाँ भी आसान हो जाएगा, ठीक है, तो ये मायने से पढ़ने का ये फायदा होता है, चले, ठीक है। अब क्या हुआ कि किसी ने आवाज दी कि ए हुसैन तुम्हारी जो है ना ऊँटनी चल दी, ठीक है, कितना अच्छा लग रहा है ना, फन तलकत फन तलकत फैज़ा या यकताओ दून हराबो, ठीक है। वो कहते हैं कि वो चल दी, तो मैं जो गया तो देखा कि वो शराब की आड़ में, शराब समझते हैं आप क्या होता है, चमकती रेत पे आपको दूर से ऐसा लगता है कि पानी है, पानी है, और वो धोखा होता है, वो जो है पानी नहीं होता है। तो कहते हैं वो शराब की आड़ में चली गई, ठीक है, मेरे और उसके बीच में शराब हाइल है, ठीक है, यानी वो रेत जो धूप में पानी की तरह चमकती है उसमें वो मेरे उसके दरमियान हायल है, मुझे ऐसा नजर आया। फवल्लाही, कसम अल्लाह की, कहते हैं ये जो है ना कसम खाते हैं, वल्लाह तल्लाह बिल्लाह, कसम किस तरह खाई जाती, वल्लाह तल्लाह बिल्लाही, वल्लाही तल्लाही बिल्लाही, ठीक है, वल्लाही तल्लाही बिल्लाही, ठीक है, तो तीन तरह से खाई जाती। फवल्लाह, खुदा की कसम, लवदित्तु अन्नी कुंतु तरक्तुहा, खुदा की कसम मैंने आरजू की कि काश ऊँटनी मैंने धता बताया होता, यानी उसको मैंने तरक तरक कर दिया, तरक्तुहा तरक छोड़ना, तू तरक तू छोड़ दिया होता, हा उसको, काश मैंने उसको छोड़ दिया होता। वरवई ईसा, अच्छा, और हज़रत सल्लम की बातें, यानी मतलब ये था कि मैं सुनता रहता इस हदीस को। वरवई ईसा अन रकबता अन कैसिन बिन मुस्लिम अन तारिक इब्न शहाबिन, तो ये सारे लोगों ने इसको रिवायत किया। काला, और उन्होंने कहा, समीतु उमर रदी अल्लाह अनु, मैंने उमर रदी अल्लाह से सुना कि वो कहते थे, यकूलू वो कहते थे, कामा फीनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकामन फा अखबरना अन बदिल खल्की, के आज़ा ससम हम लोगों को सुनाने के लिए एक मकाम मिंबर पर खड़े हुए, और शुरू आलम की पैदाइश से लेकर क्या कि हत्ता लेकर उस वक्त तक का हाल बयान किया जब बहिश्त वाले अपने ठिकानों और दोजक वाले अपने ठिकानों में दाखिल होंगे, ठीक है। हत्ता दखल आलुल जन्नती मनाजिलहु, मनाजिल समझते हैं ना, अपनी मंजिल पे, वालुल नारे और आग वाले मनाजिलहुम अपनी मंजिल में दाखिल होंगे। हफीज़ा ज़ालिका मिन हफीज़हु वनसीहु मन नसीयहु, तो क्या हुआ जब ये सब बातें कर रहे थे तो किसी को याद रहा किसी को याद ना रहा, ठीक है ना। तो क्या हुआ, कुछ लोगों ने इसको हिफ्ज़ कर लिया, कुछ लोगों के हाफ़ज़े में नहीं रहा, किसी को याद रहा किसी को ना रहा। तो मजलिस में दो तरह के लोग होते हैं, भूलने वाले और याद रखने वाले। पिछली रिवायत में ये नहीं था कि उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने क्या कहा, और एक दूसरी चेन ऑफ नरेशन भी आपको मिल गई है ना, ईसा इब्ने ईसा वबरवा ईसा अन रकबता अन कैसे बिन मुस्लिम अन तारिक, ये सारी शहाब वगैरह, ठीक है। तो ये छोटी सनत थी, ये बड़ी सनत थी, और जब आप पढ़ रहे थे तो आपको पता था कि यही आ रहा है, क्योंकि आप छोटी सनत पढ़ चुके थे, ठीक है। इंटरेस्टिंग, सुभान अल्लाह, और रसूल का कलाम तो माशाल्लाह है ही बहुत ज़्यादा, अल्हम्दुलिल्लाह। आपको सब नया नया मतलब आ जाएगी, आप लेवल पे आती रहेंगी तो इंशाल्लाह आ रहा है ना समझ। हाँ हमारे पास बुक नहीं है ना, वो जो बुक है ना, ये बुखारी की बुक, तो ये वेबसाइट है, हाँ, इसकी वेबसाइट है, अभी ये उसमें बुक को ऐड कर लेंगे ना, ऐड कर लेंगे ना, तो तुम फिर देख के पढ़ सकते हो। हाँ, आज एक दो दिन तुमको एक दो ट्रिप पे
हाँ और क्या कि कहीं भी जाना चाहिए थोड़ा, क्योंकि एक दफा में दो दफा में मतलब बात लोग करते हैं ना, एक दफा दो दफा भाई नहीं समझ पाता, दफा मतलब जाने से कोई भी चीज पता चलती है ना, एक काम हमें नहीं आ रहा होता करते करते एक्सपर्ट हो जाते, केक में एक्सपर्ट नहीं थे अब जी। तो हमें कितने बजे सेशन खत्म करके अरबी वो शुरू करनी है, अरबी 140 क्योंकि फिर हदीस पूरी नहीं होगी ना, हाँ पूरी नहीं होगी तो हम कर ले। अच्छा ये छोटी सी हदीस है और इसमें ज्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं है तो कर ले, 5 मिनट लगेंगे फिर हम शुरू। तो कितने बजे आप लोगों को उठना है बच्चों के लिए? 2:20 तक। तुमको बच्चों के लिए कितने? 2 बजे उठना। चले फिर शुरू कर दे, हाँ तो शुरू कर देते हैं ताकि इनको थोड़ा तो ये कैच कर लें, ठीक है। वाखिर दावाना अनिलहमदुल्लाह रब्बिल आलमीन सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। चले अब जल्दी जल्दी मुझे बताएं आप लोग क्या क्या समझे, हम दूसरा सेशन शुरू करते हैं ऑनलाइन अब जाते हैं इंशाल्लाह, ठीक है। अब मुझे बताएं क्या समझ में आया।